गुड मॉर्निंग एलकेजी। बेटा आज प्राइमर की बुक आप ओपन करिए अपनी, पेज नंबर 1919। ओके, देखिए ये हम लोगों ने कल रीडिंग किया है। एक बार मैं फिर से इसको रीडिंग करा देती हूँ और फिर नीचे चलती हूँ, ठीक है? बोलिएगा BED बेड। देखिए ये फोनिक साउंड ई है। ई जब बीच में आता है तो प्रोनाउंसिएशन में जैसे ए की मात्रा, हाँ मात्रा आप नहीं पढ़े हैं मान रहे हैं, लेकिन ए का प्रोनाउंसिएशन आता है। फॉर एग्जाम्पल BED बेड, देखिए बे, बी के बाद ई आया तो बे कहा मैंने। ऐसे एल के बाद ई आया तो ले, LEG लेग, HEN हेन। ठीक है बेटा, इस तरह से प्रोनाउंस करेंगे, बार बार रीडिंग करेंगे, आपको आइडिया लगेगी। NET नेट, EGG एग, देखिए ए हमने कहा ए, EGG एग, TEN टेन। ये वीडियो जा चुका है। अब आगे देखिए बेटा, मैं रीडिंग करा रही हूँ, बहुत ध्यान से करिएगा। BED बेड। इसी तरह से पेंसिल रखिए जैसे मैं रख रही हूँ बेटा, एक एक लेटर को पहचानिए। BED बेड, FED फेड, RED रेड, SHED शेड, WED वेड, TED टेड। एक बार फिर देखिएगा, BED बेड, FED फेड, RED रेड, SHED शेड, WED वेड, TED टेड। नेक्स्ट लाइन EG एग और एज। जी का साउंड ज भी होता है कहीं और जी का साउंड ग भी होता है कहीं। दैट मीन्स एज, एग दोनों बोला जा सकता है इसको। अब अलग अलग जगह साउंड इसका अलग अलग आएगा, इसको बार बार रीडिंग करके ही समझ पाओगे। BEG बेग, EGG एग, LEG लेग, KEG केग, VEG वेज। अब देखिए VEG वेग नहीं होगा, ठीक है बेटा? देखो यहां पर ग था बेग, यहां पर भी ग साउंड एग, यहां पर भी ग साउंड लेग, यहां पर भी ग साउंड केग, लेकिन ये वेग नहीं है। दिस इज वेज। इसी की स्पेलिंग आगे बढ़ा के वेजिटेबल बनता है, VEG वेज। ये फिर से ग साउंड आ जाएगा, PEG पेग। ठीक है बेटा, केवल एक जगह यहां पे ज साउंड आया है, वेज। अब एक बार ऐसे रीडिंग करो, एड बेड फेड रेड शेड वेड टेड, एग बेग एग लेग केग वेज पेग। बेटा बेड से पेग तक आपको बार बार रीडिंग करना है और कॉपी में इसको राइटिंग करना है। ओके बेटा, थैंक यू।